व्हाट्सअप एवरीबॉडी, दिस इज एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल चाय नाश्ता। तो गाइस आज हम आ चुके हैं मेरठ में बहुत ही फेमस एसके चिकन कॉर्नर पे, जहाँ के बहुत ही फेमस कबाब हैं। तो चलिए और वे की मेकिंग देखते हैं और टेस्ट करते हैं। कितना हो गया? हो जाएगा। थोड़े बना चिकन वाले का लेके चलो पीछे वालों के। रोल ना चिकन कबाब का रोल होता है। चिकन कबाब का रोल क्या ला? लगा दे आगे। ओए ओए ये लगा। भैया यहीं तैयार करना, जो भी करना यहीं तैयार कर देना। हो गया भाई, ले लो आप। चलो उठा के लेके चलो। तैयार है? ओके है एकदम।